64 पिप्पली चूर्ण एक आयुर्वेदिक औषधि है जिसका उपयोग मुख्य रूप से श्वसन और पाचन तंत्र से जुड़ी समस्याओं के इलाज के लिए किया जाता है। यह औषधि 64 प्रकार की पिप्पली, लंबी काली मिर्च से बनाई जाती है, जो इसे विशेष औषधीय गुण प्रदान करती है। यह श्वसन तंत्र संबंधी रोग, पाचन तंत्र में सुधार, प्रतिरोधक क्षमता बढ़ाने में, वजन घटाने में, सामान्य दुर्बलता में उपयोग होती है। इसे केवल योग्य आयुर्वेदिक चिकित्सक की निगरानी में ही उपयोग करें। कमेंट में बताइए, आपको कौन सी आयुर्वेदिक दवा के बारे में जानकारी चाहिए?